equal. And the last condition, roots, agar jo hai, if d is less than 0, then aapke roots jo hai, that will be not real, or we can say that the roots are imaginary. Ye jo hai, isme aapki roots ki calculation jo hai, that is not in your syllabus. Simply hum itna likhenge, roots are not real, aur uske baad aap isko chhod denge. To is tarah ke question aa jate hain aapko, check the nature of roots, or check if the roots of the given quadratic equation are real, or check if the roots of the given quadratic equation are real and equal, या check what type of roots the given quadratic equation is having. तो जब भी हमें उसका nature check करना है, we are to check the value of d. अब let us suppose, जैसे मेरे पास एक question है, I am having x square minus 4x plus 3. This is the equation given to me, x square minus 4x plus 3 equal to 0. अब सबसे पहले आपने इसको स्टैंडर्ड वाली इक्वेशन से कंपेयर करना है, तो वी विल बी हैविंग एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी. से जब हम इसको कंपेयर करेंगे, तो वी विल बी हैविंग द वैल्यू ऑफ ए एज 1, बी एज माइनस 4 एंड सी एज 3. नाउ आई हैव टू चेक द नेचर ऑफ द रूट्स, सो आई विल फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ डी. तो d के लिए ये आपने ध्यान रखना है, फॉर्मूला आपको लर्न होना चाहिए, d इज इक्वल टू बी स्क्वायर माइनस 4ac. b हियर वी आर हैविंग एज माइनस 4, देन माइनस 4 एज इट इज, a इज 1 एंड c इज 3. सो माइनस 4 स्क्वायर इज 16, माइनस 12 दैट इज इक्वल टू 4. तो d की वैल्यू आपकी 4 है, व्हिच इज ग्रेटर देन 0. नाउ सिंस दिस इज ग्रेटर देन 0, सो द रूट्स विल बी रियल and unique. So depending on this value of d, we will find out the nature of the root. Next we are having, इसी पे based different questions आ जाएंगे. Simply आपने b square minus 4ac check करना है. अगर वो greater than 0 है, then ये condition है, less than 0 है, तो no real roots. अगर equal to 0 है, तो roots will be, roots are real and equal. इससे आगे next जो है हमारा, that is the quadratic formula. श्रीधराचार्य formula भी इसका other name है. So that is given by x is equal to, ये x जो है, that will represent the values of the roots of the given quadratic equation. इसकी आपके पास इस formula को use करके दो values आएंगी, and that will be the roots of the equation. So this is minus b plus minus d upon 2a, or aap isko aise bhi le sakte ho, plus minus d agar alag se aapne nahi nikalna, so you can write down this formula, minus b plus minus root b square minus 4ac upon 2a. You know d jo hai, that is equal to b square minus 4ac. Ab question jo hai mujhe given hai, सॉल्व करना है मुझे गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन को. इक्वेशन जो है मुझे गिवन है एक्स स्क्वायर प्लस 2x माइनस 195. एक्स स्क्वायर प्लस 2x माइनस 195 इक्वल टू 0. सॉल्व द गिवन इक्वेशन मींस आई हैव टू फाइंड आउट द वैल्यूज ऑफ x. सो कंपेयरिंग दिस विद ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, ए इज 1, बी इज 2, C is minus 195. तो यहाँ पे हमने क्या करना है, x is equal to, आप चाहो तो discriminant पहले check कर लो कि वो आपका greater than or equal to 0 है, then only आपका आएगा, otherwise यहाँ direct आप calculate करोगे. अगर वो root के नीचे negative term बन रही है, तो there will be no real roots. So this is minus 2 plus minus root b square minus 4 into a into c. So this is 2a minus 2 plus minus, this is 4, यहाँ पे minus 195 था, तो this will be plus 195 and this is 780 upon 2. Now simplify this and you will get your answer. तो यहाँ से आपके पास roots आ जाएंगे इसके, so that will be your answer. अब next question है हमारे पास, solve the find the roots of the given quadratic equation.
अगर तो साथ में फैक्टराइजेशन गिवन है तो यू आर टू सॉल्व दैट बाय फैक्टराइजिंग ओनली, मिडल टर्म स्प्लिट करके करोगे. अगर सिंपली गिवन है फाइंड द रूट्स ऑफ द गिवन इक्वेशन या सॉल्व द गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो आप अपनी मर्जी से कोई भी मेथड यूज कर सकते हो. लाइक आई एम गिवन ओवर हियर रूट 3x स्क्वायर प्लस 10x प्लस 7 रूट 3. दोनों तरह से करेंगे हम ये क्वेश्चन. पहले क्वाड्रेटिक फॉर्मूला हम यूज कर रहे हैं, देन वी विल डू दिस बाय फैक्टराइजेशन आल्सो. क्वाड्रेटिक फॉर्मूला में सिंपली ए आपका आ जाएगा रूट थ्री, बी इज 10 एंड सी इज 7 रूट 3. तो एक्स इज इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस रूट बी स्क्वायर माइनस 4 इंटू ए इंटू सी अपॉन 2a. सो दिस इज माइनस 10 प्लस माइनस 100 माइनस 4 इंटू 7 इज 28. 28 इंटू रूट 3 इंटू रूट 3 दैट इज 28 इंटू 3. सो दिस इज 84. So this is minus 10 plus minus c aapka 16 aa jayega, root will be 4. So I am writing that directly. So ab ek bar aapne isko positive ke saath le lena hai aur ek bar isko negative value ke saath le lena hai. Then simplify karke aap isko rationalize karoge kyunki upon mein root 3 aa raha hai and that will be your answer. तो ये था हमारा बाय क्वाड्रेटिक फॉर्मूला. क्वाड्रेटिक फॉर्मूला में सिंपली यू आर टू पुट द वैल्यूज, बस यहाँ जो आप कैलकुलेशंस करोगे दैट यू आर टू डू वेरी केयरफुली. इसके बाद यही सेम क्वेश्चन अगर हमें आता है बाय फैक्टराइजेशन, तो फैक्टराइजेशन में आपने ध्यान रखना है मिडल टर्म है हमारी 10, तो इट मीन्स सम जो है वो हमें चाहिए 10 और प्रोडक्ट इज रूट 3 इंटू 7 रूट 3. तो प्रोडक्ट जो है वो हमें चाहिए 21. रूट 3 इंटू 7 रूट 3 इज 21. प्रोडक्ट आपका पॉजिटिव है, इट मींस जो भी आप नंबर्स लोगे उनका सम जो है उनका एडिशन जो है दैट शुड बी 10. प्रोडक्ट अगर नेगेटिव होता है तो डिफरेंस शुड बी इक्वल टू द सम, यहाँ जो वैल्यू होगी उसके इक्वल होना चाहिए. प्रोडक्ट अगर पॉजिटिव है मींस जो भी आपने दो नंबर्स लिए उनको एड करने पे ये चीज हमें मिलनी चाहिए. तो सम हमें चाहिए 10, प्रोडक्ट हमें चाहिए 21. तो मेक द फैक्टर्स. सो डायरेक्टली हमें यहाँ पे मिल जाएंगे. सो दिस विल बी रूट 3x स्क्वायर प्लस 3x प्लस 7x प्लस 7 रूट 3 इक्वल टू 0. 2-2 की आप पेयरिंग कर दोगे. फर्स्ट वाले फैक्टर से अगर आपको समझ नहीं आ रहा क्या कॉमन लेना है तो सेकंड वाले को चेक कर लो. 7x और 7 रूट 3 में से 7 इज कॉमन, तो रह क्या गया मेरे पास ब्रैकेट में x प्लस रूट 3. अब x का मुझे कॉफिशियंट 1 चाहिए, तो इट मीन्स यहाँ से रूट 3 आप विद x बाहर लोगे. सो हेयर 3 में से रूट 3 आपने कॉमन ले लिया, तो वी आर लेफ्ट विद रूट 3. तो ये वाली और ये वाली ब्रैकेट्स अगर आपकी सेम आ रही हैं, इट मींस आपकी जो कैलकुलेशंस हैं दैट आर करेक्ट. अगेन दोनों क्योंकि सेम है तो इसको फिर से हमने कॉमन ले लिया. अब ये x प्लस रूट 3 आपने बाहर लिया, वी आर लेफ्ट विद रूट 3x एंड देन x प्लस रूट 3 from here we have taken as common, so we are left with plus 7 and this is equal to 0. Ab product of two numbers equal to 0 means any of these two numbers will be 0 or both of these will be 0. So this is x is equal to minus root 3 and this is x is equal to minus 7 upon root 3. Rationalize kar loge isko and you will get your answer. So this was अगर आपको क्वेश्चन में गिवन है सॉल्व द गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन यूजिंग फैक्टराइजेशन मेथड, तो यू आर टू गो फॉर दिस मेथड. इफ गिवन सॉल्व द गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन यूजिंग द क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, तो जो हमने इससे पहले किया था दैट मेथड यू आर टू डू. अगर गिवन है सिंपली सॉल्व द गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो आपकी मर्जी है, आप जिस मर्जी मेथड से उसको सिंप्लीफाई कर सकते हो. अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दैट इज सॉल्व फॉर एक्स. We are having x plus 1 upon x minus 1
plus x minus 2 upon x plus 2. This is equal to 4 minus 2x plus 3 upon x minus 2. And जो हमें conditions given हैं, क्योंकि denominator में we are having x minus 1, x plus 2 and x minus 2. तो along with this कि हमारी ये statement जो है वो defined रहे, x is not equal to 1, minus 2 and plus 2. x की value इनमें से किसी के भी equal नहीं हो सकती. x minus 1 denominator में था, इसको equal to 0 put करके x 1. प्लस टू था तो इक्वल टू जीरो पुट करके माइनस टू, माइनस टू था तो इक्वल टू जीरो पुट करके प्लस टू. यानी कि एक्स की वैल्यू इनमें से एक भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर लेट अस सपोज कि एक्स की वैल्यू आपकी टू हो जाती है तो दिस विल बी टू एक्स प्लस थ्री अपॉन जीरो, जो आपका नॉट डिफाइंड हो जाएगा. तो स्टेटमेंट को वैलिड रखने के लिए साथ में ये कंडीशन हमें गिवन होती है. अब हमने इसको सिंप्लीफाई करना है, तो सिंप्लीफाई करने के लिए हम जो है दोनों तरफ एलसीएम ले लेंगे इसका, and then cross multiply करेंगे and then we will proceed. या फिर आप इस तरीके से भी कर सकते हो कि ये वाली जो x वाली terms हैं हम सारी एक तरफ ले जाएं. So this will be x plus, जैसे आपको easy लगे you can go for that method. अब ये तीन terms हैं हमारे पास, तो इन तीनों का हम क्या ले लेंगे, LCM ले लेंगे. x minus 1 into x plus 2 into x minus 2, a plus b, a minus b, आप यहाँ डायरेक्ट ले सकते हो इसको, या फिर आप चाहो तो ऐसे भी प्रोडक्ट ले सकते हो. नाउ x minus 1 डिनोमिनेटर में था, यानी कि ये वाला जो मेरे पास बनेगा दैट विल बी x plus 1 into product of these two, तो दिस इज x plus 2 into x minus 2, देन प्लस x minus 2 था यहाँ पे, तो x minus 1 और x minus 2 के प्रोडक्ट के साथ हो जाएगा ये. एंड हियर आई एम हैविंग x माइनस 2, तो 2x प्लस 3 जो है आपका दैट विल बी मल्टीप्लाइड विद x माइनस 1 एंड x प्लस 2, दिस इज इक्वल टू 4. अब ये तीनों टर्म्स आपकी उधर मल्टीप्लाई हो जाएंगी, देन यू विल सिंप्लीफाई दिस. जो बीच में से अगर कुछ कॉमन आ रहा है तो उसको कॉमन ले लो, अदरवाइज आप डायरेक्ट इसको सिंप्लीफाई करो. तो ये हो गया हमारा x प्लस 1 into x square minus 4, इनको दोनों को मल्टीप्लाई किया a plus b into a minus b, plus ये हो गया x minus 2 whole square into x minus 1, और ये हो गया हमारा 2x plus 3 into, इन दोनों को मैं मल्टीप्लाई कर रही हूँ, so this is x square plus x minus 2, this is equal to 4 into x minus 1 into x square minus 4. ओवरऑल सिंप्लीफाई करोगे इसको तो x प्लस 1 इंटू एक्स स्क्वायर माइनस 4, सो दिस विल गिव यू एक्स क्यूब माइनस 4x प्लस एक्स स्क्वायर माइनस 4. यहाँ पे x माइनस 2 होल स्क्वायर को मैं यहाँ ब्रैकेट खोल रही हूँ, सो दिस इज एक्स स्क्वायर माइनस 2x प्लस 1. दिस वाज, लेट मी चेक दिस, x माइनस 2 होल स्क्वायर था, सो दिस इज माइनस 4x प्लस 4. अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे हम, तो दिस इज प्लस एक्स क्यूब माइनस एक्स स्क्वायर माइनस 4x स्क्वायर प्लस 4x प्लस 4x माइनस 4 प्लस, अब इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे, दिस इज 2x क्यूब प्लस 2x स्क्वायर माइनस 4x प्लस 3x स्क्वायर प्लस 3x माइनस 6 इक्वल टू, अब इनको मल्टीप्लाई कर लेंगे, दिस इज 4x क्यूब माइनस 4x माइनस x स्क्वायर प्लस 4. अब फर्दर इनको सिंप्लीफाई करेंगे एंड यू विल गेट योर आंसर. इनको जो है ओवरऑल सिंप्लीफाई करके जो हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी दैट विल बी 5x स्क्वायर. कैलकुलेशंस बीच के स्टेप्स आप खुद कर लेना. दिस विल बी 5x स्क्वायर प्लस 19x माइनस 30 इज इक्वल टू 0. 5x स्क्वायर प्लस 19x माइनस 30 इक्वल टू 0. अब इनके फैक्टर्स बना लेंगे एंड वी विल गेट आवर आंसर. तो 25 एंड 6 फैक्टर्स बनेंगे, क्योंकि प्रोडक्ट हमें चाहिए 150 और सम हमें चाहिए 19. तो दिस विल बी 5x स्क्वायर प्लस 25x माइनस 6x माइनस 30 इक्वल टू 0. देन फैक्टर्स बना लेंगे, 5x आपका कॉमन आ जाएगा, x प्लस 5
माइनस सिक्स कॉमन आ जाएगा x प्लस फाइव, तो 5x माइनस सिक्स इंटू एक्स प्लस फाइव इक्वल टू जीरो, तो x इज इक्वल टू इधर 6/5 और माइनस फाइव। अब ये वैल्यूज आ गई आपके पास, x इज इक्वल टू 6/5 एंड x इज इक्वल टू माइनस फाइव। अब इनमें से ये वाली वैल्यू कोई भी नहीं है, तो बोथ ऑफ दीज वैल्यूज वी विल टेक, दोनों की दोनों वैल्यूज जो है वो हमारी वैलिड है। सो x 6/5 और माइनस फाइव। सो इस टाइप के क्वेश्चन में पहले आप क्वाड्रेटिक फॉर्म में इसको रिड्यूस करोगे एंड देन यू विल प्रोसीड। नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, इसी टाइप का क्वेश्चन हम कर रहे हैं। वी आर हैविंग 3x माइनस 4/7 प्लस 7 अपॉन 3x माइनस 4 इक्वल टू 5/2 एंड कंडीशन हमें गिवन है x इज नॉट इक्वल टू 4/3। x is not equal to 4/3 वो इस पे बेस्ड है। अब ये क्वेश्चन जो है हमारा, क्योंकि हमें यहाँ गिवन है 3x minus 4/7 और यहाँ पे हमें गिवन है 7 upon 3x minus 4, तो पहले हमने क्या करना है, इसको क्वाड्रेटिक में रिड्यूस करना है। फॉर रिड्यूसिंग दिस टू क्वाड्रेटिक इक्वेशन वी विल रिप्लेस दिस 3x minus 4/7 विद y या x, x ऑलरेडी है तो y लेके चलो, t भी ले सकते हो आप। So put this equal to y. तो 7 upon 3x minus 4 क्या हो जाएगा? 1 upon y. So ये बन जाएगा आपका y plus 1 by y equal to 5/2. So this is y square plus 1 equal to 5/2y. Or we can say 2y square plus 2 equal to 5y. अब ये simply equation बन गई आपकी. Simplify this and get the value of y. y की जो आपकी यहाँ से वैल्यू आएगी उसको फिर इसके इक्वल पुट करोगे तो आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी। सो दिस यू आर टू कंप्लीट। हमारे पास y की दो वैल्यूज आएंगी यहाँ से, y इक्वल टू हाफ और y इक्वल टू 2। इसको सिंप्लीफाई करके y इक्वल टू हाफ और y इक्वल टू 2। फिर आपने क्या करना है, 3x माइनस 4/7 को हाफ पुट करेंगे एंड 3x माइनस 4/7 को 2 पुट करेंगे एंड यू विल गेट द वैल्यूज ऑफ x। x की भी दो वैल्यूज आ जाएंगी आपकी, 15/6 एंड 6। बीच में जो कैलकुलेशंस हैं दैट यू विल डू योरसेल्फ। Now moving on to the next question. Next questions जो है हमारे पास, in that we are having कि find the value of k. तो जो हमारे पास unknown quantity है that we are to calculate. Question given है मुझे, if x is equal to minus half is a solution of the quadratic equation. मुझे एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है, उसका एक सॉल्यूशन और वी कैन से वन रूट ऑफ अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन मुझे गिवन है, एक्स इज इक्वल टू माइनस हाफ। यहाँ पे इज अ सॉल्यूशन भी लिखा आ सकता है, इज अ रूट भी लिखा आ सकता है ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन, 3x स्क्वायर प्लस 2kx माइनस 3 इक्वल टू 0, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ k। सो सिंपल है ये क्वेश्चन, नाइन्थ में भी आप लोगों ने इस तरह के क्वेश्चंस किए हुए हैं। x इक्वल टू माइनस हाफ इसका एक सॉल्यूशन है, मींस x इक्वल टू माइनस हाफ इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, तो x को आप माइनस हाफ से रिप्लेस कर दो, यू विल गेट द वैल्यू ऑफ k। सो दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस यू आर टू डू योरसेल्फ। इसी टाइप में एक क्वेश्चन हमें जो नेक्स्ट गिवन है दैट इज इफ x इज इक्वल टू 2/3 and x is equal to minus 3 are the roots of the quadratic equation, ax square plus 7x plus b equal to 0, then find the value of a and b.
देखो अगर एक रूट गिवन था तो वन अननोन था हमारे पास, नाउ वी आर गिवन टू रूट्स, तो हमारे पास टू अननोन्स हैं ए एंड बी. सेम मेथड फॉलो करेंगे, एक बार x इक्वल टू 2/3 पुट करेंगे, एक बार x इक्वल टू -3 पुट करेंगे, एंड देन क्योंकि दोनों आपके इक्वल टू 0 आ रहे हैं तो दोनों को आप इक्वेट कर दोगे. व्हेन x इज इक्वल टू 2/3 तो आपका जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है दैट विल बिकम a इंटू 4/9 प्लस 7 इंटू 2/3 प्लस b इक्वल टू 0. सो दिस इज 4a अपॉन 9 प्लस 14/3 प्लस b इक्वल टू 0. सो LCM ले लो आप इसका. सो दिस इज, ये 9 उधर जाके 0 हो जाएगा. सो दिस इज 4a प्लस 3b इज इक्वल टू -42, या 4a प्लस 3b प्लस 42 इक्वल टू 0 भी लेके आप कर सकते हो, बट हम a और b में दो एक्सप्रेशंस बना लेंगे, देन यू नो हाउ टू सॉल्व देम. सेकेंड के लिए हम क्या करेंगे, x इज इक्वल टू -3 पुट करेंगे. व्हेन x इज इक्वल टू -3 उस केस में जो हमारी इक्वेशन है दैट विल बिकम 9x स्क्वायर -21 प्लस b इक्वल टू 0. 9 आएगा यहाँ पे a, 9a, x को -3 पुट कर रहे हैं, 9a -21 प्लस b इक्वल टू 0. तो यहाँ से आ गया मेरे पास 9a प्लस b इक्वल टू 21. अब ये सेकेंड इक्वेशन है, ये फर्स्ट इक्वेशन है, दोनों को सिंप्लीफाई करोगे एंड यू विल गेट योर आंसर. सो यहाँ से आपके पास a और b की वैल्यूज आ जाएंगी. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. a आपके पास 3 आएगा और b यहाँ पे -6 आएगा व्हेन यू विल सॉल्व. सो दिस अगेन यू आर टू सॉल्व योर सेल्फ. द नेक्स्ट वी आर हैविंग इज द केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है हमारे पास ये. We are given Raj and Ajay are very close friends. Both the families decide to go to Ranikhet by their own cars. Raj's car travels at a speed of 8 km/h, while Ajay's car travels 5 km/h faster than Raj's car. Raj took 4 hours more than Ajay to complete the journey of 400 km. तो आपकी जो word problems वाले question थे वो आपके case study वाले questions बन के आ रहे हैं. तो many of the word problems we have discussed. तो अगर इस chapter में से आपकी case study आती है तो I hope now you will be able to solve that. अब हमें condition क्या given है कि दो friends हैं Raj and Ajay और वो एक कह लो कि कहीं पे जा रहे हैं घूमने के लिए, बहुत close friends हैं, तो Ranikhet दोनों जाते हैं by their own cars. Raj जो है he is traveling at a speed of x kilometer per hour. तो Raj cars speed है, मैं Raj speed ही लिख रही हूँ यहाँ पे. Raj की जो speed है that is x kilometer per hour. अब वो क्या कह रहे हैं कि राज कार ट्रेवल्स एट अ स्पीड ऑफ दिस व्हाइल अजय कार ट्रेवल्स 5 किलोमीटर फास्टर देन राज. तो अजय की कार इससे 5 किलोमीटर/h फास्ट चल रही है, तो दिस विल बी x प्लस 5 किलोमीटर/h. उसके बाद वो क्या कह रहे हैं कि Raj took 4 hours more than Ajay to complete the journey of 400 kilometer. Yani ki both of them are traveling a distance of 400 kilometer. Ab naturally, kyunki Ajay ki car ki speed zyada hai, to wo jaldi pahunchega. Raj ki car ki speed kyunki kam hai, to wo given hai hume ki Raj jo hai wo Ajay se 4 hours zyada le raha hai. To dono ki hum speeds time nikal lenge, dono kitna le rahe hain. T1 मान लो हमने टाइम ले लिया, दिस इज द टाइम टेकन बाय राज एंड दिस इज द टाइम टेकन बाय अजय. तो टाइम जो है दैट इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन स्पीड. डिस्टेंस हमें गिवन है 400, स्पीड जो है राज की कार की दैट इज x, अजय जो है 400 की स्पीड पे 400 का डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है एट अ स्पीड ऑफ x प्लस 5. x छोटा है x प्लस 5 से, तो छोटी वाली वैल्यू से जब आप डिवाइड करोगे यू विल गेट अ बिगर क्वांटिटी, यानी कि T1 आपका बड़ा होगा T2 से. या फिर आपको मैंने वही बताया हुआ है माइनस दिस एंड दिस. अब इसमें जिस ऑर्डर में ये आ रहे हैं सेम ऑर्डर में आप उनको ले लो. तो 400 अपॉन एक्स पहले आ रहा है, तो मैंने अपॉन एक्स वाली टर्म पहले ली एंड 400 अपॉन एक्स प्लस 5 वाली टर्म हमने बाद में ली. एंड दोनों का डिफरेंस जो है, क्योंकि राज जो है वो 4 आवर्स ज्यादा ले रहा है, तो 400x माइनस 400 अपॉन x प्लस
5 इक्वल टू 4. अब वो क्या कह रहे हैं कि हमें निकालना है व्हाट विल बी द डिस्टेंस कवर्ड बाय अजय's कार इन 2 आवर्स. अजय की जो कार है वो 2 आवर्स में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगी. एनी ऑफ यू कैन अनम्यूट योर सेल्फ एंड आंसर. हमें अजय की स्पीड गिवन है x प्लस 5, हमें टाइम गिवन है 2 आवर्स, हमें 2 आवर्स में वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है, दैट वी आर टू कैलकुलेट. डिस्टेंस हमें निकालना है तो डिस्टेंस इज इक्वल टू स्पीड इनटू टाइम. तो डिस्टेंस स्पीड हमें गिवन है x प्लस 5, टाइम हमें गिवन है 2. तो द डिस्टेंस कवर्ड बाय अजय's कार इन 2 आवर्स विल बी ट्वाइस ऑफ x प्लस 5. ऑप्शंस गिवन है उसमें से ये आपकी ऑप्शन बनेगी ट्वाइस ऑफ x प्लस 5. सेकंड है विच ऑफ द फॉलोइंग क्वाड्रेटिक इक्वेशंस डिस्क्राइब्स द स्पीड ऑफ राज's कार. राज की कार की जो स्पीड है वो इनमें से कौन सी इक्वेशन जो है वो डिस्क्राइब कर रही है. हमें गिवन है एक्स स्क्वायर, ए ऑप्शन है ये, एक्स स्क्वायर माइनस 5x माइनस 400. ऑप्शन बी है हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस 4x माइनस 400 इक्वल टू 0. एंड देन द ऑप्शन सी इज एक्स स्क्वायर प्लस 5x माइनस 500 इक्वल टू 0. And option D is x square minus 4x plus 400 equal to 0. So, हमें बताना है which of the following quadratic equation describes the speed of the Raj's car. हाँ जी, कौन बताएगा? सिंपल, जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन किया है इन द सेम वे वी आर टू कैलकुलेट. विच ऑफ द फॉलोइंग क्वाड्रेटिक इक्वेशन डिस्क्राइब्स द स्पीड ऑफ राज's कार. डिस्टेंस वो 400 ट्रेवल कर रहे हैं, टाइम उसको 4 आवर्स लग रहा है और स्पीड उसकी हमें वैसे गिवन है कि स्पीड x किलोमीटर पर आवर है. So we are to find out which of these is representing the speed of Raj's car. All the values I have told you, distance given hai hame, 4 hours usko distance le raha hai wo, then 400 jo hai wo distance travel kar raha hai, time le raha hai 4 hours ka. और इनमें से कौन सा जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है. बट आपने ये भी ध्यान रखना है कि जो आपका ये है उसकी अजय वाली जो आपकी स्पीड है दैट इज आल्सो गिवन. तो इनमें से कौन सी ऑप्शन जो है आपकी वो राज की स्पीड को डिस्क्राइब करेगी. मैम सी ऑप्शन. हाँ जी, ऑप्शन सी. सो ध्रुव दिस वन इज करेक्ट. नाउ यू विल एक्सप्लेन हाउ इज ऑप्शन सी करेक्ट. मैम x और x प्लस 5 का एलसीएम ले लिया तो x स्क्वायर प्लस x 5x आ गया. फिर मैम 400 इनटू x प्लस 400 इनटू 5 माइनस 400 इनटू x इक्वल टू 4 हो गया मैम. आपने इसको सिंपलीफाई किया? यस मैम. सो यू विल गेट योर आंसर. आंसर ओके, थैंक यू. नाउ द थर्ड क्वेश्चन, द रूट ऑफ द, तो ऑप्शन सी इसका आंसर था आपका, x square plus 5x minus 500 equal to 0. क्योंकि हमें देखो क्या गिवन है कि उसको जो डिस्टेंस का गैप गिवन था हमें, उसका टाइम का जो डिफरेंस गिवन था वो हमें इक्वल टू 4 गिवन था. तो ये हम राज के अकॉर्डिंगली जो है वो लेके चल रहे हैं. तो दैट विल गिव अस द इक्वेशन. सो अब ये हमारी इक्वेशन बन जाएगी सिंप्लीफाई, जैसे आप करते हो इन द सेम वे यू विल सिंप्लीफाई. अब थर्ड क्वेश्चन है रूट्स ऑफ द क्वाड्रेटिक इक्वेशन विच डिस्क्राइब द स्पीड ऑफ राज's कार आर. तो इट मींस आपने इसके जो रूट्स हैं वो फॉर्म करनी है. तो रूट्स इनके आप सिंप्लीफाई कर लोगे एंड यू विल गेट योर आंसर. उसके बाद वो कह रहे हैं विच ऑफ द, तो थर्ड वन वाला आई होप यू विल बी एबल टू डू.
तो जो भी रूट्स आएंगे आपके दैट विल बी योर आंसर. अब फोर्थ क्वेश्चन में वो हमें कह रहा है कि विच ऑफ द फॉलोइंग क्वाड्रेटिक इक्वेशन हैज टू एज अ रूट. अब हमें चार इक्वेशंस गिवन थे. फर्स्ट वन इज एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस फाइव इक्वल टू जीरो. इसी तरीके से सेकेंड इक्वेशन है एक्स स्क्वायर प्लस थ्री एक्स माइनस ट्वेल्व इक्वल टू जीरो. एक्स स्क्वायर प्लस थ्री एक्स माइनस ट्वेल्व. और थर्ड इक्वेशन है टू एक्स स्क्वायर माइनस सेवन एक्स प्लस सिक्स. फोर्थ इक्वेशन इज थ्री एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स माइनस टू इक्वल टू जीरो. तो इनमें से आपको बताना है कि किस इक्वेशन का रूट जो है दैट विल बी टू. तो x की वैल्यू जो है इनमें से किसके लिए टू आ रही है. तो दैट यू विल फॉर्म द रूट्स एंड देन यू विल गेट योर आंसर. नाउ द नेक्स्ट वन जो है इसमें तो इनके रूट्स आपके थर्ड वाले के जो है उसमें आपका एक रूट टू आएगा. देन जो लास्ट है दैट इज पॉजिटिव रूट ऑफ रूट थ्री एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स इक्वल टू नाइन. इसका हमें जो है पॉजिटिव रूट निकालना है. तो आप यहां से क्या करोगे x की वैल्यू निकाल लोगे. दिस विल गिव यू थ्री एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स इक्वल टू एटी वन. थ्री एक्स स्क्वायर इक्वल टू एटी वन माइनस सिक्स. थ्री एक्स स्क्वायर इक्वल टू सेवेंटी फाइव. तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू ट्वेंटी फाइव यानी कि x इक्वल टू प्लस माइनस फाइव. बट यू आर टू टेल द पॉजिटिव रूट. तो x विल बी इक्वल टू प्लस फाइव. So this was your question that was based on the case study. So इस type के questions की आप practice कर लेना. So tomorrow further more questions we will do on this chapter. So a day after tomorrow. So thank you. Have a nice day.